वेलकम बैक। हमारा जो है वो किड्स टेस्ट जारी है, टाइपिंग टेस्ट। यहाँ पर सबसे पहले मेरे पास टाइपिंग के लिए आए हैं मोहम्मद सुबहान। मोहम्मद सुबहान 6ठी क्लास का स्टूडेंट है और इसकी एज जो है वो 12 साल इसकी एज है। सुबहान बेटा रेडी हैं आप टाइपिंग के लिए? अच्छा, आपका टेस्ट है FJD के, ठीक है। पहला टेस्ट है, बिल्कुल बेसिक टेस्ट है, कुछ ही रोज हुए हैं इन्हें टाइपिंग करते हुए। ठीक है सुबहान बेटा, मैं FJD के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ थोड़ा नीचे आ जाते हैं, बोर्ड आपको नजर आ रहा है। यहाँ से हम जाएंगे लॉन्ग पर और जैसे ही आप रेडी हो आप लिखना जो है वो स्टार्ट कर दें। शाबाश जी, गुड, वेरी गुड जी। सुबहान ने जो है वो लिखना स्टार्ट कर दिया है। इसके साथ साथ आपका जो है वो दूसरा भी जारी है। मैं आपसे पूछूंगा कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं? अहमद बताएं, 3 इनपुट डिवाइसेस के नाम बताएंगे। माउस, कीबोर्ड, स्कैनर। शाबाश। आप अभी आउटपुट डिवाइसेस के नाम मुझे बताएं। 3 आउटपुट डिवाइसेस के नाम मुझे बताएं। अबील बताएं आउटपुट डिवाइसेस। मोहित बताएगा यही सवाल में। माइक, CPU नहीं, मॉनिटर, माइक नहीं होता, आउटपुट डिवाइस नहीं है माइक। माइक इनपुट डिवाइस है। स्पीकर आउटपुट डिवाइस हो सकती है। 2 और प्रिंटर को लाजमी याद रखेंगे आप। ठीक है जी। सुबहान वेरी गुड बेटा, शाबाश, बहुत ज़बरदस्त, बहुत बेहतरीन आपकी जो है वो स्पीड आई है। आपने लिखा है 45 वर्ड पर मिनट के हिसाब से, ये एक अच्छी स्पीड कंसीडर होगी आपकी। 3 आपने गलतियाँ की थी, तीनों मिस्टेक्स आपने ठीक कर दी हैं। शाबाश। याद रहे, इसके लिए हमने ट्रॉफीज भी रखी हैं। जब आपको डिप्लोमा वगैरह दिया जाएगा तो इसमें टाइपिंग के लिए भी ट्रॉफीज आपके लिए रखी जाएंगी। ठीक है सुबहान बेटा, शाबाश, आपका टेस्ट हो गया है। अगला बच्चा कौन है वो आ जाए मेरे पास।